मारो दीकरो, मारो दीकरो, ये क्या कर दिया अबे आपने तो भाई? पति गई तुम्हारे दिकरा ना बुखार आई गया है ना निमोनिया थई गया ना। तो कब दोगे मेरी गाड़ी भाई? देख भाई आधा घंटे जैसा लगेगा, ज्यादा उतावल है तो शांति से बैठ जा। कहा यार, पूरा आपने तो उष्मकांड कर दिया अरे यार। पर इसके फेफड़े वेफड़े सब फेल हो गए यार, यार फेफड़े तो फेल कब हो गए। ठीक करके दोगे भाई? अभी दे रहा हूँ, ज्यादा उतावल है तो अभी लेके जा झोले में भर के तू।